बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। शदीद सर्दी का मौसम है और साथ ही स्मोक के जहरीले असरात की वजह से माहौल आलूदा है। बुज़ुर्ग, बच्चे, छोटे बड़े तकरीबन तमाम ही नज़ला ज़ुकाम खांसी के मर्ज़ में मुब्तला हैं। शुगर के मरीज़ों का वैसे ही इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, मेडिसिन लेने के बावजूद जल्द आराम नहीं आता। ऐसे में आयुर्वेदिक तरीका इलाज आजमाएं, इंशाअल्लाह शिफा होगी। अदरक की चाय या कहवा गले के अमराज के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, लेकिन बच्चे और कुछ नाजुक तबा लोग अदरक की चाय पसंद नहीं करते। ऐसे में फूड्स फॉर ज़ियाबतीस ने आपके लिए अदरक, गुड़ और हल्दी से कैंडी तैयार की है, जो खुश जायका होने के साथ साथ नज़ला ज़ुकाम, फ्लू और खांसी के इलाज के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है। इसको मुंह में रखकर चूसने से गले को आराम मिलेगा और नज़ला ज़ुकाम, खांसी से निजात मिलेगी। तो चलते हैं आज की वीडियो नज़ला ज़ुकाम, फ्लू और खांसी के इलाज की तरफ। हमने 250 ग्राम अदरक ले लिया है। इसको हम अच्छी तरह धो लेंगे ताकि इसमें से रेत, मिट्टी वगैरह के ज़र्रात निकल जाएं। अब हम इसको जाली पर रखकर आग पर भून लेंगे। ये देखें, इस तरह। ये देखें, कहीं कहीं से ये ब्लैक हो गया है, लेकिन फिक्र न करें, ये छिलका है। ये सारे पीस हमने अच्छी तरह भून लिए हैं। इनको हम 2 से 3 मिनट के लिए पानी में डाल देंगे ताकि ये ठंडे हो जाएं। अब हम इनको छील लेंगे इस तरह से। ये देखें, ये बहुत साफ़ हो गए हैं। इनसे छिलका वगैरह साफ़ हो गया है। अदरक अब बहुत नरम हो गया है। अदरक के हमने छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। इनको हम ब्लेंडर के जग में डाल देंगे और थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करके अदरक का गाढ़ा अमेज़ा बना लेते हैं। पानी आप हस्ब ज़रूरत इस्तेमाल करें। मकसद अदरक को अच्छी तरह मैश करना है। अदरक के अमेज़े को हम कढ़ाई में डाल लेते हैं। आंच हमने बिल्कुल हल्की रखी है और साथ साथ चम्मच हिलाते रहेंगे ताकि पानी जल्दी से खुश्क हो जाए। ये देखें, पानी अब अच्छी तरह से खुश्क हो गया है। अब इसमें 500 ग्राम गुड़, जो हमने छोटा छोटा करके रख लिया था, शामिल कर देंगे। आप जब भी जिंजर कैंडी बनाएं, तरकीब यही रखें। 250 ग्राम अदरक है तो 500 ग्राम गुड़, यानी अदरक से डबल वज़न हो। चम्मच हम हिलाते रहेंगे। नज़ला ज़ुकाम, फ्लू और खांसी के इलाज के लिए जो तरकीब हम आपको बता रहे हैं वो इंतहाई आसान और फ़ायदेमंद है। इसके लिए एक लाइक तो बनता है, लिहाजा आप वीडियो लाइक कर दें। और अगर आप फूड्स फॉर ज़ियाबतीस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक फौरी पहुंच सके। अदरक और गुड़ का अमेज़ा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। इसको मज़ीद फ़ायदेमंद बनाने के लिए हमने 3 से 4 अज्जा मज़ीद शामिल किए हैं, जिनसे आपके आसाब मजबूत और क़ुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफ़ा होगा। तो शामिल करेंगे इसमें आधा चम्मच दारचीनी पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कलवंजी पाउडर, क्योंकि कलवंजी में शिफा है। 5 से 6 अदद सब्ज़ इलायची। सब्ज़ इलायची के हमने दाने शामिल किए हैं, छिलका हमने निकाल दिया है। और 1 चम्मच देसी घी। ये सब अज्जा हमने डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा पकाने के बाद इसको अब हम नीचे उतार लेते हैं।
2 से 3 मिनट के लिए ठंडा होने देते हैं। अब इसकी हम छोटी छोटी गोलियां बना लेंगे। इस तरह गोलियों का साइज़ आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक छोटा बड़ा रख सकते हैं। इसको आप टॉफ़ी की शक्ल भी दे सकते हैं इस तरह, ताकि बच्चे भी खुश होकर खा सकें। ये देखें, ये काफ़ी सारी गोलियां तैयार हो गई हैं। इनको हमने खुश्क दूध में रोल कर लिया है। इस तरह इससे ये फ़ायदा होगा, ये आपस में चिपकेंगी नहीं। इनको हमने शीशे के जार में रख लिया है। शीशे के जार के नीचे हमने खुश्क दूध डाल दिया है। इनको हम एयर टाइट रखेंगे ताकि नमी इनमें न जाए। इनसे कहवा या चाय बनाना बहुत आसान है। एक कप में गर्म पानी डालकर हस्बे ज़रूरत 1 गोली या 2 गोली डाल लें। चम्मच से हिलाएं और मज़े से पिएं। आप यकीन करें, मेडिसिन से ज़्यादा जल्दी अफाका होगा। इसमें हमने मुज़र सेहत केमिकल या चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है, इसलिए शुगर के मरीज़ बेफिक्र होकर इन गोलियों को इस्तेमाल करें। वीडियो पसंद आए तो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। मिलते हैं नई आने वाली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।